বিকশিত ভারতের নির্মাণে শ্রমিকের ভূমিকা নিয়ে শিয়ালদহ ডক্টর বিধানচন্দ্র রয়ের ইনস্টিটিউটে প্রেসমিট করলেন এর ন্যাশনাল প্রেসিডেন্ট ডক্টর মহেশ শর্মা উপস্থিত ছিলেন বিজিএমএমের প্রেসিডেন্ট শ্রী পশুপতি মন্ডল, কলকাতা মিউনিসিপাল কর্পোরেশন কাউন্সিলের শ্রী সজল ঘোষ বিজিএমএমের সদস্য শ্রীযুক্ত কল্পতরু ভট্টাচার্যা শ্রীমতী ইপসিতা ভট্টাচারিয়া শ্রমিকদের ওপর অত্যাচার যাতে বন্ধ হয় সেই বিষয়ে সরকারকে বার্তা দিলেন आज पश्चिमी बंगाल के सभी श्रमिक कार्यकर्ता बंधु भगनियों का प्रदेश स्तरीय सम्मेलन यहाँ कलकत्ता के सभागार में हो रहा है भारतीय जनता मजदूर मंच के नेतृत्व में यहाँ पूरे प्रदेश के असंगठित क्षेत्र और संगठित क्षेत्र के श्रमिक नेता उपस्थित हुए हैं भारतीय जनता पार्टी के पूर्व के प्रदेश अध्यक्ष और राष्ट्रीय मंत्री रहे आदरणीय राहुल सिन्हा जी आज के कार्यक्रम के मुख्य अतिथि हैं यहाँ हम लोग आज चर्चा चिंतन कर रहे हैं बंगाल के श्रमिकों की समस्याओं का तकलीफ़ों का परेशानियों का कि किन परेशानियों से होकर बंगाल का मजदूर गुजर रहा है कितने अत्याचार उस पर हो रहे हैं कितने अनाचार हो रहे हैं मिनिमम वेजेस के लिए भी वो परेशान हो रहा है कल मुझे चाय बाग़ान के श्रमिकों ने अपनी समस्याएं बताई वहाँ दो सौ रुपये डेढ़ सौ रुपये प्रतिदिन की मजदूरी पर हमारी बहनों को काम करना पड़ रहा है बारह बारह घंटे चौदह चौदह घंटे आज मुझे हावड़ा के हमारे हॉकर भाइयों ने अपनी समस्याएं बताई इसी तरह से पसकुड़ा डायमंड हावर्ड मेदिनीपुर जगदल जूट मिल के कार्यकर्ता बैरकपुर बाकी अलग अलग कोनों से जो यहाँ से आए हैं पूरे पश्चिमी बंगाल से उनकी समस्याओं को सुना है उनकी बातचीत को संबंधित विभागों तक पहुंचाएंगे केंद्र सरकार के श्रम मंत्रालय के माध्यम से माननीय मोदी जी की यशस्वी योजनाओं का लाभ उनको मिले और बंगाल का यह जो आतंकी शासन है ये समाप्त तो हो इसके लिए आज मजदूरों ने हुंकार भरी है भारतीय जनता मजदूर मंच के माध्यम से भाई पशुपति मंडल जी के नेतृत्व में आज ये प्रदेश स्तरीय जो अधिवेशन हो रहा है यहाँ पूरे बंगाल का मजदूर एकजुट होने का अपना संकल्प लेकर जाएगा দেখুন ভারতীয় জনতা মজদুর মোর্চা যেটা আছে আজকে সারা ভারতবর্ষ জুড়ে সবথেকে বড় যে অসংগঠিত যে মজদুরদের যে একটা সংগঠন সেটা হচ্ছে ভারতীয় জনতা মজদুর মোর্চা আপনারা দেখুন যে একটা ছাতার তলায় তারা একটা কাজ করে এবং তাদের যে চাহিদা তাদের যে অভাব অভিযোগ এবং তাদের যে রাইটস রাইটসটা নিয়ে কাজ এই ভারতীয় জনতা মজদুর মোর্চা কাজ করে আগামী দিনে আমি তাদের সাফল্য কামনা করি এবং আরও শক্তিশালীভাবে এই যারা আছেন যারা মজদুর আছেন সারা ভারতবর্ষ জুড়ে নট অনলি অনলি ইন ওয়েস্ট নো অল ওভার ইন ইন্ডিয়া একসাথে আরও সংগঠিতভাবে ভারতবর্ষকে এবং সুন্দর করে আগে নিয়ে যাওয়ার জন্য সব সবসময় একটা বড় ভূমিকা সবসময় থেকেছে আগামী দিনে আরও সংগঠিতভাবে তারা সংগঠিত হোক এবং একত্রিতভাবে আমরা ভারতবর্ষকে আরও আগে নিয়ে যাই এটাই আমি বলবো যে বিজে এম এম এর পক্ষে